बाय बाय कर दी। तो अभी बाइक धुलवा रहा हूँ यहाँ पे, बहुत ज्यादा गंदी हो गई थी, अंकल धो रहे हैं। वो भाई छोड़ गए थे यहाँ पे, जहाँ पे गाड़ी सही करवाई थी। और ये भाई की शॉप है यहाँ पे। कैसे हैं भाई? बढ़िया। ये सर की शॉप है। और सब बढ़िया सर। तो ये प्याज इसको क्या, प्याज को यहाँ पे वो बोलते हैं ना, गांदा, कांदा। कश्मीर में बोलते हैं गंडा इसका। गंडा। हाँ गंडा। अच्छा अच्छा, हाँ मैंने यहीं आके सीखा है। और आपकी शॉप पे इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान है? इलेक्ट्रॉनिक कार एसेसरीज। कार एसेसरीज। जगह है ये काजीकुंड लवडोरा। काजीकुंड लवडोरा। काजीकुंड लवडोरा। अभी खाने का होटल है? ये किनका है? अंदर बैठे हैं। ये खाने का होटल है इधर। और सामने ट्रक देखिए कितने ज्यादा खड़े हुए हैं। इधर अपनी गाड़ी धुल ली है, बहुत ज्यादा गंदी हो गई थी। आज शायद थोड़ी नई हो जाए दोबारा से। ये डेंटिंग पेंटिंग, ये डेंटिंग का काम करता है, डेंटिंग वगैरह। तो उस्ताद आपके बरेली के? हाँ जी। तो आप यूपी रहे हैं इसका मतलब? लेकिन नहीं, वो ही रहा यहाँ। अच्छा, वो यहीं रहे। अच्छा, तो यूपी गए कभी आप? नहीं कभी नहीं गए। आज से पहले 20 साल। 20 साल मैंने काम, उसका नाम जफर अली था। जफर अली वहीं रहता था? नहीं रहता था। अच्छा, चलिए बढ़िया है, जगह अच्छी है आपकी। अभी भाई मिले थे, बाइक उन्होंने सही कराई थी मैंने, वो भी बढ़िया थे। अभी सही यहाँ वहाँ पे साफ वाफ कराई थी, पेंच वगैरह सही कराए थे, तो बढ़िया लोग हैं। अब जैसे आप मिल गए। चलो खुशी खुशी है जी यहाँ, तो मजा ही मजा है ना जी। और भाईजान कैसे हैं आप? बढ़िया। आप यहीं से हैं? बढ़िया। मैं यूपी से। मैं जा रहा हूँ फिलहाल अनंतनाग। जगह जाना है। उन्होंने लोकेशन भेज रखी है, दोस्त रहते हैं उनके घर पे जाना है। मेरे साथ पढ़ते थे वो, तो उनके घर पे जाना है। गाँव में या पूरे प्रॉपर डिस्ट्रिक्ट में? रोड से थोड़ा अंदर है, 1-2 किलोमीटर अंदर। जी। आर्यन जेवियर। आर्यन जेवियर। जी जी जी। तो मैं दिखाता हूँ आपको, गाड़ी इधर अपनी हो रही है, कुछ नई सी हो जाएगी आज ऐसा लग रहा है। हो ही जाएगी भाई, धुल गई है, साफ कर दी है भाई ने बढ़िया। लाइए में अभी आपको यहाँ पे भाई की दुकान के अंदर लेके चलते हैं। ये सब कार एसेसरीज की शॉप है। तो पूरी मॉडिफिकेशन का सामान मिलता होगा भाई आपके यहाँ, पूरा A to Z? ये मोबाइल होल्डर वगैरह, ये फोन पे स्कैनर है, आपको पैसे करने हो तो इस पे कर देना। ये क्या चीज है भाई इसके अंदर? जी सर, ये सीट कवर है। अच्छा, सीट कवर है। सीट का कवर स्कैन करो। तो गाइस ये दे सकते हैं, ये साफ करने के लिए होगा। ये साफ जो गिलकार का फोन कोई दिखा। ये 7.5 ये न बहुत 7.5 का करने के मैं भी ये देखो भाई, क्या स्पीकर लगे हुए हैं खतरनाक। और उधर अपनी गाड़ी अभी वॉश हो रही है। मैंने इधर से भाई से ये ले लिया है, नींबू पानी और दाल, मैं ये खाता हूँ। तो भाई गाड़ी धुल के रेडी हो गई है, आप देख सकते हैं एकदम मस्त हो गई है। अभी मैं चलता हूँ, पर स्टार्ट नहीं हो रही, पता नहीं क्यों। बियर्ड काफी बड़ी हो रही थी, तो इसको सेट करने के लिए आ गया फाइनली सैलून पे। तो गाइस अभी बियर्ड वगैरह सेट करा लिए भाई में। क्या नाम है आपका? हाजिर। हैं? हाजिर। आसिफ भाई। आपका? मुस्लिम। और ये इनके छोटे भाई, आपका क्या नाम है? आसिम। आसिम भाई। कैसे हैं? सब बढ़िया। और किस क्लास में पढ़ते हैं? 3rd में। स्कूल जाते हैं? क्या बनना है बड़े हो? आईएएस ऑफिसर। IAS ऑफिसर। आपको? हैं? मुझे भी।
आपको भी। और भाई आप ठीक है? छोटे भाई हैं आपके? तो घर कहाँ है आपका? तो इधर की तरफ है। चलिए ठीक है, मैं चलता हूँ। बाय बाय। ठीक है, जाऊं? ठीक है, बाय कर दीजिए, बाय बाय कर दीजिए।